नमस्कार दोस्तू, आप देख रहे हैं just One India और मैं हुँ आपका दोस्त प्रशाद सन्राइजS हिदराबाद और कोलकाता नाइटराइडस के बीज बिहच शानदार मुकाबला खेला गया इस मुकाबले में कोलकाता नाइट राइडरस ने सनराइज हैदरबाद को पठखनी दे दी एक बेहर शांदार मुकाबला था इस मुकाबले में केकेयार ने पहले बल्लेबाजी की और नितीश राना ने एक शांदार पारी खेली जिसकी बतौरत कोलकाता की टीम ने एक बड़ा स्कूर बोर्ट पर लगा दिया, कोलकाता ने 20 ओवर में 6 विकट खोकर 187 रन बनाया, नितीश राणा ने 56 गेंदों पर 80 रनों की पारी खेले इस दोरान उने 9 चौके और 4 बड़े छक्के लगा, उनका स्ट्राइक रेट इस द पर 22 रन बनाकर दिनिश कार्थिक ने भी टीम के स्कूर को 187 तक पहुचाने में बड़ा योगता निभाया, लक्ष का पीशा करने उत्री सनराइजे हिदरबाद की शुरुवात बीहत खराब रही थी, प्रत्मान सहा और उसके बाद फिर डिविड वॉनर भी बहुत पांडे और जॉनी बेस्टो ने एक शांदार पार्टनर्शिप की और अंत तक संघर्स किया, लेकिन टीम 20 ओवर में 5 विकेट खोकर 117 रन ही बना सकी और टीम ने 10 रनों से सीजन का पहला मुकाबला गवा दिया, कुलकादा ने शांदार अंदास में IPL 2021 की शुरुवात की है और 10 रनों से सनराइज हिदरबाद जिसी टीम को हरा कर सीजन की शांदार शुरुवात की है, कुलकाद गेंद बाजी की बात करें तो हरवजन सिंग ने जहां एक ओवर में 8 रन दिये, वहीं प्रशोदी कृष्णा ने 4 ओवर की गेंद बाजी 35 रन देकर 2 विकेट हासिल किया, सनराइज हिदरबाद की तरफ से मनिश पांडे ने 44 गेंदों पर 61 रनों की पारी खेली, वहीं जौनी बेस्टों ने 40 गेंदों पर 55 रनों की पारी खेली, अंती मुवरों में विजे शंकर और अब्दुल समद ने शांदार पारीया खेलकर टीम को जीत दिलाने की को पूरी ने पहले विगट के लिए 35 रनों की साज़दारी की थी, शुमन गिल तेरे गेंदों पर 55 रनों बना कर आउट हुए थे, लेकिन नितिश राना ने तावड तूड बल्लेबाजी का नजार अप्रिश किया, राहुल तरपाठी और नितिश राना की बीज एक शांद शुरुआत कर ली है, IPL 2021 की, अब दिख रहा है, अपने आने वाले मैचेस में कोलकाता किस तरीकी के प्रतेशन करती हैं, वहीं है अधरबाद जरू जाहेगी कि पहले मैच में जिस तरीकी के प्रतेशन उनके टीम ने किया, आने वाले मैचेस में असा ना करें और शांदार बापसी करते हुए, points table में अपनी उपस्तिती दर्श कराएं, आपको ये वीडियो गैसा लगा हमें जरू बताइएगा, फिलाल कि लिए इस वीडियो हमें इतना ही, तमाम updates के लिए बने रहे हैं, वन इंडिया के साथ,